डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा। जीनत गुलाम मुर्तज़ा, वल्द गुलाम मुर्तज़ा। जीनत बेटा आ जाए, आप रेडी हैं तो शाबाश। आपका होमवर्क का टेस्ट है। एक आपसे सवाल भी पूछना है। आप मुझे बता दें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फाइल को क्या नाम है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फाइल को क्या नाम है? अच्छा, आप मुझे ये बता दें कि ये जो आपको नीले रंग की पट्टी नजर आ रही है आखिर में कंप्यूटर में, इसे क्या कहते हैं? टास्क बार। ठीक है, शाबाश, आ जाइए। चलिए एक सवाल ये दो लो बेटा, मैं इसको रीसेट करता हूँ। एक सेकंड, यस बेटा, बिल्कुल इजी हो के टाइप करना शुरू करिए। शाबाश। ये हो तो है। ये है यार, शाबाश शाबाश बेटा। इधर से आ, इधर से लिखना होता है। ये दिखाओ और आगे 40 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड है, 18 आपकी मिस्टेक्स हैं बेटा। 40 तो एक मरतबा और लेकिन चलते रहने दे दिया अभी। गुड, वेरी गुड। 47 94.78 मिस्टेक्स और 38 सेकंड तक। शाबाश, वेरी गुड। अब आपका स्कोर बिल्कुल सही आया है। 40 से ऊपर, 50 से कम, तो 20 स्कोर आपके बनेंगे इस टेस्ट में। ठीक है जी, शाबाश, थैंक यू।